मैं भजनों के प्रेमी हूँ। देखिए मैं जगदम्बे कैसेट के माध्यम से आप लोगों तक ये मचकुंड महाराज के धौलपुर वालों के ये भजन सुनाने के लिए जा रहा हूँ। जगदम्बे कैसेट की प्रस्तुति करते हैं मुकेश कुमार सेन जी। सेन निर्माता हैं हमारे मनोज नागर जी। और हमको आप जानते ही हैं नरेश कुमार गुर्जर हमारा साथ दे रहे हैं, रानी सरगम। तो आइए किस प्रकार से हमारा यह भजन आ रहा है, एक बार जयकारा लगाएंगे। बोलो मचकुंड महाराज की जय।